उसके होट का तिल, उसकी आखों का काजल, उसके माथे की बिंदिया और छंचन करती पैरों की पायल ये अदाएं उसकी मुझे दिवाना बनाती है, पर उसकी एक अदा करती है घायल, जब दिखाती है नकरे और कहती है, चल पागल कि जितनी करूं तारीब तुमारी उतनी ही कम लगती है, खिली हो बाग में अभी अभी तु वो गुलाब की कली लगती है और ख Tuha ना करे कभी नजर लगे तेरी खुशी को, ए हसी तु हस्ती हुई और भी हसी लगती है बेकसूर था मैं मेरी खता क्या थी बेकसूर था मैं मेरी खता क्या थी एक बार भी न सोचा तुमने मुझे किस बात की सजा दी शिखवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नसीव में नहीं था जो हमको मिला नहीं अब सजा तुमने दी है तो कुबूल भी करेंगे एक तर्फा प्यार को खुद ही मुकम्मल करेंगे शिखवा नहीं किसी से किसी से गिला नहीं नसीव में नहीं था जो हमको मिला नहीं बावा शुक्रिया अपनी अदूरी कहानी का दूसरा पार्ट लिख रहा हूँ मैं कैसे समाला है कुद को तेरे जाने के बाद हर एक बात लिख रहा हूँ मैं उन दिनों रातों को ठीक से मैं सोता नहीं था तुझे आत करने के अलावा कोई और काम नहीं था गलती मेरी थी जो मैंने तेरे अंतजार किया हाँ मैं एक पत्थर से प्यार किया खैर दीरे दीरे से मुझे अब उस आने लगा है उसके लोटाने का वहम अब जाने लगा है रातों को नीन दे अब जल्दी आने लगी है शायद उसकी यादे अब कम आने लगी है पर ऐसा नहीं है कि तीरी अब चाहत नहीं है चाहत तो है पर तुझे पाने की नहीं है मुझे छोड़ने का अफसोस एक दिन मनाएगी तू ये जो कुछ खास पर नजमें पड़ रहा है ये मेरा दिवाना था अपनी सहलियों को एक दिन बताएगी तू अब शुक्रिया गुना इतने और ऐसे हैं तेरे जिसकी कोई माफी नहीं है अभी तो बहुत कुछ लिखोंगा तारीफ में तेरी इतना काफी नहीं है किसी से मुझे कोई आस नहीं है मेरी जिन्दगी में कोई खास नहीं है ये किसी से मुझे कोई आस नहीं है मेरी जिन्दगी में कोई खास नहीं है मेरी बेबसी ने मुझे से एक बात कही कि ये प्यार व्यार तेरे बसकी बात नहीं है